इसमें कैसा आ रहा है मुझे नहीं पता, बट बहुत सुंदर पीस है, बहुत सुंदर। आई थिंक जब आपको मिलेगा ना, तो आप कहोगे कि ये वाला पीस अ, उसके कंपैरेटिव मतलब जैसा इसमें दिख रहा है ना, उससे ज़्यादा सुंदर लग रहा है। मुझे मैसेज करते रहो, मुझे पता लगेगा कौन कहाँ से देख रहा है। भाई थोड़ा बहुत ना इंटरैक्टिव रहा करो, नहीं तो पता नहीं चलता है। इंटरैक्शंस बहुत ज़रूरी हैं, इंटरैक्टिव रहो।